आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में कीबोर्ड से टाइपिंग नहीं हो रहा है या फिर आपको टाइपिंग करने में किसी भी टाइप की प्रॉब्लम आ रही है तो इसे कैसे ठीक करें। तो इसके लिए यहाँ पे अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए। नीचे आकर एडिशनल सेटिंग्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद लैंग्वेजेस एंड इनपुट आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज आ रहा है। अगर आपको ये सेटिंग में नहीं मिलेगा तो अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करने के बाद ऊपर सर्च सेटिंग्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद टाइप करिए इनपुट, और इनपुट टाइप करने के बाद ये आ रहा है लैंग्वेजेस एंड इनपुट, तो इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद नीचे मैनेज कीबोर्ड आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आएगा जीबोर्ड। अगर आपका ये ऑफ है यहाँ से तो इस पर एक बार क्लिक करिए और ये ऑन होने के बाद बैक आइए। बैक आने के बाद आएगा करंट कीबोर्ड। उसके बाद करंट कीबोर्ड पे क्लिक करिए। यहाँ पे आएगा जीबोर्ड, तो जीबोर्ड सेलेक्ट करिए। जीबोर्ड सेलेक्ट करने के बाद बैक आइए। उसके बाद अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए। अब करंट कीबोर्ड जीबोर्ड सेट करने के बाद चेक करिए, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट अगर फिर भी प्रॉब्लम आ रही है तो इसके लिए सेटिंग में नीचे आकर आएगा ऐप्स, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर मैनेज ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करिए। यहाँ पे शो ऑल ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे सर्च करने के लिए आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद टाइप करिए जीबोर्ड, और जीबोर्ड आपके सर्च में आ रहा है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद नीचे फोर्स स्टॉप आएगा, इस पर क्लिक करिए, ओके करिए। ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए, क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा करके ओके करिए। अब उसके बाद चेक करिए, आपको अपने फ़ोन में टाइपिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और ओपन करने के बाद यहाँ पर आएगा नो थैंक्स, इस पर क्लिक करिए। अब आपके फ़ोन से आराम से टाइप हो रहा है, देख सकते हैं। तो इस तरीके से इसे ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।